दोस्तों, औरत के पास एक फोन आया और गार्ड कह रहा था कि मैडम आप बाहर मत निकलना वरना एक आदमी आपको मार देगा। औरत पूरी तरह डर गई और वह दरवाजे के पास गई तो उसने देखा कि आदमी कुल्हाड़ी लेकर छुपा हुआ है। औरत डरी हुई अपनी बच्ची के साथ चिपक गई, लेकिन कर्मचारी औरत को बाहर आने के लिए बोल रही थी। औरत जल्दी से पुलिस के पास फोन लगाती है और कहती है कि मुझे एक साइको मारना चाहता है, आप प्लीज मुझे बचा लीजिए। आप पुलिस जल्दी से होटल के सामने आए और बाहर निकल कर जाने लगे, लेकिन गार्ड कर्मचारी के पास फोन लगाकर बात दिए कि बाहर पुलिस आई है। कर्मचारी फोन को काटी और साइको से कहने लगी और बाहर पुलिस आ गई है, लेकिन फिर भी आज हम इसे मार कर रहेंगे। मैं जाकर उन्हें संभालती हूँ। साइको गुस्से में हो गया और दरवाजे पर जोर जोर से मारने लगा। कुछ देर बाद दरवाजे में छेद हो गया। औरत डर कर फर्श पर गिर गई। अगर आप सभी लोगों को यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब